खांसी क्यों होता है और खांसी कैसे होता है, तो चलिए जानते हैं। नमस्ते, आपका स्वागत है प्रजापति विद्यालय में। तो आइए सबसे पहले जानते हैं खांसी कितने प्रकार के होते हैं। खांसी मुख्य रूप से 3 प्रकार के होते हैं। पहला एक्यूट खांसी। एक्यूट खांसी आपको 2 से 3 सप्ताह तक रह सकती है और बाद में अपने आप ठीक भी हो सकती है। दूसरा सब एक्यूट खांसी। इस तरह की खांसी आपको 3 से 8 सप्ताह तक हो सकती है। तीसरा क्रोनिक खांसी। क्रोनिक खांसी आपको 8 सप्ताह से ज़्यादा लंबे समय तक रह सकती। इस तरह की खांसी किसी घातक बीमारी के संकेत भी हो सकते हैं। इसके अलावा खांसी अन्य प्रकार के भी हो सकते हैं, जैसे काली खांसी, बलगम खांसी, सूखी खांसी, रात को होने वाली खांसी। इसे नक्टर्नल खांसी भी कहते हैं। खांसी के लक्षण क्या है? हालांकि खांसी खुद ही एक लक्षण है, लेकिन इसके साथ कुछ और लक्षण आपको देखने को मिल सकते हैं। पहला, गले में दर्द, गले में खराश, बुखार, शरीर दर्द, छाती में जकड़न और दर्द, श्वास नली में सूजन, साइनस में इन्फेक्शन, नाक बहना, निगलने में समस्या, बलगम आना। अब खांसी के क्या कारण है, तो आइए जानते हैं। खांसी का सबसे आम कारण एलर्जी या मौसमी बदलाव हो सकते हैं। इसके अन्य कारण हैं सर्दी या फ्लू, वायरल संक्रमण, प्रदूषण और धूल मिट्टी वाला वातावरण, धूम्रपान, दमा रोग या टीबी रोग के कारण फेफड़ों का कैंसर आदि इन सब के कारण होता है। खांसी ठीक करने का क्या उपाय है, तो चलिए जानते हैं। पहला, तुलसी। आप खांसी होने पर तुलसी की पत्तियों का काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। दूसरा, शहद। यदि आपको सूखी खांसी है तो आप 1 चम्मच शहद के साथ गर्म दूध का सेवन कर सकते हैं और आप मेडिकल से भी खांसी का सिरप ले सकते हैं। अगर आपको और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर करें, हम कोशिश करेंगे कि उस टॉपिक पे वीडियो लाने के लिए।